बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन किस्म की औरतों को कभी उलाद नहीं होती उलाद का होना एक अल्लाह का नायाब तोहफा है उलाद के हसूल ख़ानदान की नस्ली तरक्की हर इंसान की ज़रूरत पकीदा ख्वाहिश होती है एक शादीशुदा जोड़े की खुशियाँ उस वक़्त तक अधूरी रहती हैं जब तक इस जोड़े की गोद में उलाद जैसी नमत मौजूद ना हो बहसीत मुसलमान हमारा ईमान और यकीन है कि अच्छी और नेक साल है उलाद अपने वालदान के लिए मगफरत बख्शिश का एक जरिया है बे उलाद का जब भी जिक्र आए तो हमारे जहनों में ये ख्याल आता है कि इसकी वजह औरत ही होगी इस वजह से बहुत सारे खानदान परेशान हो जाते हैं। तौर पर खुतन का इस्तेसाल भी होता है जबकि यह हरगज जरूरी नहीं है कि बे उलादी की वजह सिर्फ़ औरत ही हो सकती है बे उलादी होने की वजह मर्द हजरात भी हो सकते हैं नाजरीन अगर हम अपने माशरे में देखें तो वो औरत हमें बहुत मोतमन दिखाई देती है जिसकी औलाद होती है जबकि उसके मुकाबले में दूसरी औरत को देखा जाए जिसकी औलाद नहीं होती उसके लिए ज़िंदगी खुशगवार गुजारना एक नामुमकिन सी बात दिखाई देती है आज की वीडियो में हम आपको सात ऐसी औरतों के बारे में बताएंगे जो कि परिज़रत सलाम को बताया कि ऐसी औरतें कभी औलाद पैदा नहीं कर सकती जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा नाजरीन ये वाक़ कुछ इस तरह से है कि एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत सुलेमान सलाम तख्त पर बैठे थे कि कुछ पांच औरतों की जमात इनके पास आई और इनसे सवाल करने लगी कि हज़रत सुलेमान सलाम हमें बताएं कि आखिर क्या वजह है कि हमारे यहाँ फर्जंद पैदा नहीं होते उन्होंने हज़रत सुलेमान सलाम से ये सवाल किया तो हज़रत सुलेमान सलाम ने परियों से पूछा कि बताओ आखिर क्या वजह है कि इन औरतों के हाँ औलाद पैदा नहीं होती तुम परियों ने बताया कि सात तरह की औरतों की औलाद कभी नहीं होगी जिसमें सबसे पहली औरत वो है जिसकी रहन उभरा हुआ हो यानी उसकी बच्चे दानी उल्ट जाती है जिसकी वजह से मादा जगह पर नहीं रहता और ऐसा होने की वजह से उसकी औलाद नहीं होती इसकी निशानी ये बताई जाती है कि जब हम मिस्त्री की जाती है इस दौरान इस औरत के सर में दर्द होता है ये एक निशानी है दूसरी औरत जिसके रह में हवा भरी होती है यानी इसका मुंह ऊपर से बंद हो उसकी इलामत यह है कि जब हम बिस्तरी की जाती है जिसम में दर्द होती है और चेहरा भी उतर जाता है तीसरी अलामत उन औरतों की जिनको औलाद नहीं होती वो ये है कि उनके रहम में गोश्त ज़्यादा होता है जिसकी वजह से उसका मुंह बंद हो जाता है आम तौर पर यह शिकायत मोटी औरतों में देखी जाती है और इसकी अलामत ये बताई जाती है कि जब वो हम बिस्तरी करते हैं उसके बाद उनकी रीढ़ की हड्डी में दर्द होता है इस वजह से वो औलाद पैदा नहीं कर सकती नाजरीन इसके बाद परियों ने जो निशानी बताई वो ये है कि जिस औरत के रहम में कीड़े पैदा हो जाते हैं इस वजह से भी बच्चे पैदा नहीं होते और इसकी अलामत ये बताई गई है कि हम बिस्तरी के दौरान उन औरतों की पिंडलियों और पाँव की एड़ियों में दर्द होता है जिनके साथ ये शिकायत हो वो माँ नहीं बन सकती इसके बाद अगली निशानी यह बताई कि उनके रहम में गर्मी हद से ज़्यादा हो जाती है खून मिलना बंद हो जाता है और मादा वहाँ ठहर नहीं पाता नाजरीन इसकी जो अलामत बताई गई है वो ये है कि दिल में घबराहट होती है और ऐसी औरत को गशी के दौरे पड़ते हैं इसलिए जिन औरतों में ये अमत हों उनमें भी उलाद का पैदा होना एक मुश्किल काम दिखाई देता है इसके बाद रहम में सर्दी का ज़्यादा हो जाना भी उलाद से महरूम होने की एक वजह बनता है इसकी निशानी ये बताई गई है कि ऐसी औरत के सीने में दर्द होता है और ये निशानी उन परियों ने बताई है आखिरी निशानी उन परियों की जानब से इन औरतों के बारे में बताई गई जिनकी औलाद नहीं होती वो ये है कि इनमें अजीब जिन्नात तारी रहते हैं आसेब का साया रहता है और वो उसके अंदर बच्चा मार देते हैं जो मादा के रह में मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं इनको ख़त्म कर देते हैं नाज़रीन इसकी निशानी ये है कि इसे हम मस्तरी करते हुए दर्द महसूस नहीं होता और ना ही हम मस्तरी करते हुए इससे लज्जत महसूस होती है ये वो सात औरतें हैं जिनके बारे में हजरत सुलेमान सलाम की बारगाह में आने वाली इन बांझ औरतों को बताया गया कि आखिर इनमें औलाद क्यों नहीं होती नाजरीन सिर्फ़ औरतों ही में बांझपन नहीं होता मर्दों में भी बांझपन होता है मर्दाना बन से मुराद मर्द की सेहत का कोई भी ऐसा मसला हो सकता है जो उसकी खतून साथी के हमला होने के अमकान को कम करता है सौ में से तेरह जोड़े गैर महफूज जिनसी ताल्लुक के बावजूद हमला नहीं हो पाते मर्दों और औरतों में बांझपन की बहुत सी वजूहत हो सकती हैं बांझपन के एक तहाई से ज़्यादा मामलों में मसला मर्द के साथ ही होता है ये अक्सर मर्द के स्पर्म की कम पैदावार या स्पर्म की तरसील के साथ मसाइल की वजह से होता है बालग सेहतमंद स्पर्म ना बना पाना बहुत सी चीज़ों पर मुनहसर होता है मसाइल खुलियात को लुफा भरने से रोक सकते हैं मसाइल मनी को अंडे तक पहुंचने से रोक सकते हैं मर्दाना बांझपन की बुनियादी वजूहत ये हैं स्पर्म की खराबी सबसे ज़्यादा आम मसाइल में लुफ़ा बनाने के मसाइल होते हैं जैसे बाज़ उकात बहुत कम तादाद में बनता है ये बनता ही नहीं है तर्ज ज़िंदगी के इंतब स्पर्म की तादाद को कम कर सकते हैं जैसे तम्बाकू नोशी शराब पीना और कुछ दुआएँ लेने से भी स्पर्म की तदाद कम हो सकती है मर्दाना अज़ा की बीमारी में रगें सूज जाती हैं ये बांझ मर्दों में ज़्यादा आम होती है और खून की मुनासिब नकासी को रोक कर नशोनमा को नुकसान पहुँचाते हैं अंदरूनी अंज़ार उस वक्त होता है जब मनी जिसम में पीछे की तरफ चली जाती है वो अजूए तनासर से बाहर निकलने की बजाय आपके के मसाने में चली जाती है ऐसा उस वक्त होता है जब आपके मसाने के असाब और पटे जिनसी अमल के दौरान बंद नहीं होते मनी में नार्मल स्पर्म हो सकता है लेकिन मनी अजूव तनासर से खारज नहीं होती इसलिए ये अंदाम नहानी तक नहीं पहुंच सकती ये बीमारी अदवियात या असाबी निज़ाम की सेहत के मसाइल की वजह से हो सकती है अमत में अंदाल के बाद अबर आलूद पेशाब और खुशक अंदाल हो सकते हैं बाज उकात मर्द का जिसम ऐसे जरासीम बनाता है जो उसके अपने स्पम पर हमला कर देते हैं और जरासीम अक्सर चोट सर्जरी या इन्फेक्शन की वजह से बनती हैं वो नुतफा को हरकत और आम तौर पर काम करने से रोकते हैं ये जरासीम स्पम के लिए अंडे में दाखिल होना मुश्किल बना सकते हैं नाजरीन ये थी कुछ ऐसी वजूहत जो बे की सबब बनते हैं नाज़नीन हम देखें तो औरतों को इस हवाले से देखा जाता है कसूरवार ठहराया जाता है जबकि ऐसा नहीं है औरतों की बजाय कभी मर्दों में भी नुस होता है लेकिन हमारा मुशरा इस चीज़ को मानने से कासर दिखाई देता है और इस बात को तस्लीम नहीं किया जाता जो कि बिल्कुल एक गलत बात है बे उलादों के लिए इंतहाई मुजर्र वजीफ़ा कुरानी वजीफ़ा आपको बता देते हैं जो मियाँ बीवी औलाद की नमत से महरूम हो और डॉक्टर हकीम तबीयब अलाज से आजिज़ आ चुके हों उनको चाहिए कि वो अल्लाह ताला पर कामल भरोसा करते हुए इंतहाई तवक्कल और यकीन कामल के साथ रोज़ाना सुबह शाम बवक़त नमाज फजर और बाद नमाज मगरब इक्कीस मरतबा इस आयत मुबारक का वजीफ़ा करें और अल्लाह तला से उलाद साह पैदा होने की दुआ करें याद रखें इस अमल मुबारक से पहले और आखिर में गारह यारह मरतबा दरुद इब्राहिमी पढ़ना है इन शद नरीना पैदा होगी और कुरानी अमल मुबारक ये है जो कि कुरानी हकीम की पारा नंबर इक्कीस सूरज सजदा की आयत नंबर सात से नौ है जिसे मियाँ बीवी ने पढ़ना है जो इस मुश्किल से जो चार हैं इस आयत का तर्जमा कुछ इस तरह से है वो ज़ात जिसने जो चीज़ बनाई मौज़ो तरीन बनाई और इंसान आदम सलाम की पैदाइश की इब्तः मिट्टी से फरमाई फिर उसकी नस्ल हकीर पानी के नचोड़ मादा हयात से पैदा की फिर इस नस्ल के अजा को मुतनासब बनाया इसमें अपनी तरफ की रूह फूंकी और तुम्हारे लिए कान आंखें और दिल पैदा किए इसके बावजूद तुम बहुत ही कम शुक्र अदा करते हो नाजरीन ख्वाहिश उलाद पूरी होने के बाद सदका खैरात लाजमी करें अल्लाह पाक तमाम बे को नरीना औलाद अता फरमाए और हमें पुरसकून सेहतमंद ज़िंदगी अता फरमाए आमीन सुम्मा आमीन नाजरीन आखिर में कमेंट बॉक्स में एक बार सुबहान अल्लाह लिख दें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके शुक्रिया